बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू हुमैरास क्रिएशंस। आज हम बनाने लगे हैं जिंजर ड्रॉप्स। ये जिंजर ड्रॉप्स हमारी होम रेमेडी है। इसमें आप कफ़ हो, फ्लू हो तो इसको आप ड्रॉप्स को लें। आपका गला खुश्क हो रहा है, आप इसको ले लें, बड़े ज़बरदस्त रहेगा। आपकी हेल्थ के लिए बड़ा ज़बरदस्त है। इसमें हमें जो चीज़ें चाहिए, इनमें शुगर है 1 कप, वाटर हाफ कप, लेमन जूस हमने लिया 1 टेबल स्पून, और हनी लिया हमने 1 टेबल स्पून। ये हमने एक बड़ा जिंजर का पीस ले लिया था फ्रेश, इसको पील करके चॉप कटिंग कर दी है। और अब हम इसको सबसे पहले हम इसी को इसके अंदर डालेंगे और थोड़ा सा हाफ वाटर डालेंगे। और इसको हमने जिंजर और वाटर को डाल के इसको हल्का सा हमने ब्लेंड कर लेना है। ये हमारा जिंजर का पूरा हमने जो थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया था, ये बिल्कुल इसका पेस्ट बन गया। अब हम इसकी रेसिपी स्टार्ट करेंगे। अब हम इसमें सबसे पहले शुगर डालेंगे। फ्लेम हमने ऑन कर दिया हुआ। इसके अंदर हमने हाफ कप पानी लिया था, जिसमें से थोड़ा सा हमने उसमें डाल दिया था जिंजर में पेस्ट बनाते हुए। और अब हमने इसको मेल्ट करना है शुगर को। इसको अब हमने लो फ्लेम पे पकाना है। इसका जैसे ही ये शुगर मेल्ट हो जाती है और थोड़ी सी थिक होनी शुरू होगी, तो इसके अंदर हमने जिंजर और हनी और लेमन जूस डाल देना है। अभी हमने इसको मेल्ट करना है शुगर को। इसको लो फ्लेम पे ही रखना है और ये बड़ा अच्छा बनता है। ये कफ में आप ये होममेड बना के रख लें जिंजर ड्रॉप्स। और जैसे ही आप को थोड़ा सा मौसम चेंज होता है और आपको लगता है कि गला ख़राब है या गला ड्राई हो रहा है, तो आप इसको इसका लेके आप इसको मुंह में डालें तो आप बहुत अच्छा फील करेंगे, फ्रेश फील करेंगे। ये बस हमारी हो रही है। ये हमारा जो है शुगर वो मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसके अंदर जिंजर डालेंगे। ये जिंजर जो हमने पेस्ट बना के रखा था, इसको इसके अंदर डाल देंगे। फ्रेश जिंजर हमने डालना है इसके अंदर और थोड़ा सा इसे कुक करना है। इसके अंदर ही हम डालेंगे हनी, इसको भी मिक्स कर लेंगे। साथ में हमने इसके अंदर डालना है, इसमें लेमन डालेंगे हम, लेमन जूस। इसको लो फ्लेम पे इसी तरह हमने हल्का हल्का कुक होने देना है। थोड़ा सा जैसे ही थिक होगा तो इसको हम, ये अब हमारी थोड़ा थोड़ा थिक होना शुरू हो गया। ये देखें, ज़रा ज़्यादा थिक होगा तो फिर उसके बाद हम इसको थोड़ा सा थिक करने के बाद फिर इसके हम बनाएंगे। ये थोड़ी सी और थिक हो गई है, हमने ज़रा सी और करनी है ताकि ये ड्रॉप्स जो है ना वो डालते ही अच्छे से ड्रॉप्स बन जाए। तो अब हमने 1 मिनट इसको करना है, उसके बाद हम आपको ड्रॉप्स बना के इसके दिखाएंगे। हमारे ये ड्रॉप्स रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको ऐसे बनाते जाएंगे। बड़े ज़बरदस्त से ये ड्रॉप्स रेडी होते हैं। और जैसे ही ये ठंडे होंगे तो इसको मैं आपको निकाल के दिखाऊंगी कि ये कितने ज़बरदस्त लगते हैं। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये आपके बच्चे भी इसको आज शौक़ से खा लेंगे।
ये हमारे हो चुके हैं। ये हमारे जिंजर ड्रॉप रेडी हो गए हैं, ड्राई हो चुके हैं। इनके ऊपर हम थोड़ी सी वो शुगर डालेंगे, सिनेमन वाली। इसको हल्का सा हमने कोट करना है शुगर से। अब हमने इनको उतारते जाना। थोड़ा थोड़ा शुगर से कोटिंग होती जाएगी इसकी। अब इसके बाद आपको हम सर्व करके दिखाते हैं।